हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की तरफ। आज की वीडियो का टॉपिक है कि बर्ड्स को सब्ज़ी कैसे देनी चाहिए। सब्ज़ी को आप पहले पानी से अच्छी तरह धो के निकाल के उसे दोबारा ऐसे पानी में रख लें जैसे मैंने रखा हुआ है बर्तन में। 10-15 मिनट ऐसे पानी में रखेंगे, इसके केमिकल वगैरह जो लगे होते हैं, सब्ज़ी को स्प्रे लगे होते हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद आप सब्ज़ी को ऐसे निकाल के किसी छाबी में रख लें, फिर यूँ रख दें ताकि थोड़ी सी ड्राई हो जाए, बिल्कुल भी ना हो, हल्की नम भी रहे, ताकि परिंदे जो हैं फिर हल्की नम सब्ज़ी को ऊपर खेलते भी हैं और ख़ुशी से खाते भी हैं। ऐसे किसी दीवार के साथ लगा सकते हैं ताकि इसका पानी नुचड़ के नीचे को आ जाएगा और हल्की हल्की नमी ऊपर रह जाएगी। ये बर्ड्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। मैं इस वक्त सलाद पत्ता दे रहा हूँ अपने परिंदों को। आप एक जोड़े को 2 पत्ते दे सकते हैं, नॉर्मल है, ये गर्मियों में चलता है। बाकी अगर आप पालक, मेथी, लहसुन, ये चीज़ें हैं, वो भी ऐसे ही आप पानी में भिगो के उसका पानी निकाल के फिर ऐसे ही साफ़ पानी में दोबारा 10 मिनट के लिए किसी दाबड़े में भिगो के रखें ताकि इसके केमिकल निकल जाएं, ये बिल्कुल साफ़ हो जाए और खाने के काबिल हो। परिंदों के अलावा अगर हम खुद घर के लिए भी अपने ज़ाती इस्तेमाल करें तो ऐसी सब्ज़ी इस्तेमाल करनी चाहिए। और ये इंशाल्लाह सलाद पत्ता अगर आप गर्मियों में देते हैं तो इसके बहुत फ़ायदे हैं बर्ड्स के लिए। उसके अलावा ठंडी सब्ज़ियों में आप खीरा दे सकते हैं, साथ बंद गोभी, गाजरें कद्दूकश करके थोड़ा थोड़ा डाल सकते हैं। गर्मियों की सब्ज़ियों में आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। शलजम हो गया, टिंडा हो गया, कद्दू हो गया। चलिए देखते रहिए ऐसे ही वीडियोस को, और मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह आपका और आपके बर्ड्स का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।